टेम्परेचर में पैरालिसिस स्पाइन की समस्या होती है। That's right. तो एक फिजियोथेरेपिस्ट द्वारा किस प्रकार Loosen up. ट्रीटमेंट दिया जाता है? Easy. देखिए, Easy. Breathe in. Breathe out. Breathe out. फिर स्पाइन की प्रॉब्लम को किस प्रकार ठीक करना? This way. Breathe in. देखिए, इसे Breathe out. फिजियोथेरेपिस्ट ही ट्रीटमेंट दे Don't सकते do हैं, anything. Just stay अदरवाइज there. Please. घर पर ट्राई ना करें। ये एक्सपर्ट का काम है। Breathe in. तभी Breathe out. Out. फिजियोथेरेपिस्ट Out. एक्सपर्ट हो सकते हैं। Breathe in. पैरालिसिस Breathe out. स्पाइन पेन की समस्या किस प्रकार ठीक करना?